अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी सब खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में ठीक ठाक होंगे। तो आज का व्लॉग करते हैं यहाँ से शुरू। और अभी बस मैं छत पे आया हुआ था तो सोचा आप लोग से कुछ बातें कर ली जाए। धूप आज बहुत कम है सही है धूप, लेकिन धूप के सूरज के आगे बादल है तो जिस वजह से धूप कम लग रही है। तो फिर भी ये कि इतनी ही है कि छत पे बैठने का गुजारा हो सकता है। तो बस अभी छत पे था और दिल कर रहा था मेरा धूप में बैठ के गाजर काट के ऊपर चाट मसाला डाल के खाने का। तो बस अभी लेके आए ऊपर छत पे, तो आप लोग को मैं दिखाता हूँ कि जो गाजर और चाट मसाला किस किस को पसंद है धूप में बैठ के खाने का। मुझे बहुत पसंद है, मुझे बहुत शौक़ है कि धूप में बंदा बैठा और साथ या माल्टे हो या गाजर काट के ऊपर चाट मसाला डाल के खाने का बहुत मज़ा आता है। तो बस अभी काटता हूँ, उधर 4 बजे मैं रख के आया हूँ तो काटते हैं और टेस्ट करते हैं कि आज कैसा मज़ा आता है काफ़ी देर बाद धूप में बैठ के देना। ये वाला एक्सपीरियंस करने लगूँ। ये रही जी गाजर और चाट मसाला जरा खुल ही नहीं रहा। ये देखिए चाट मसाला, ये रहा जी चाट मसाला। अभी मैं आया हूँ नीचे किचन में क्योंकि मुझे मैं बनाने लगा हूँ कहवा बेगम के लिए, क्योंकि उनकी तबीयत ख़राब है, ज़ुकाम हो गया उन्हें। तो जिस वजह से मुझे एक जादुई कहवा बनाना आता है जो उनको बहुत पसंद है। तो उन्होंने मुझे कहा जी कि आप मुझे एक कप कहवा बना दें। तो साथ मैं कह रहा हूँ उनको एक जो अंडा है वो भी बॉयल करके देता हूँ ताकि उनको थोड़ा सा वो रेस्ट करे और उनको तबीयत को सेट हो जाए इनकी थोड़ी सी। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं कहवा कैसे बनाता हूँ। पानी को मैंने चूल्हे पे रख दिया और अब पहले मैं सारी चीज़ें जो इसमें डालनी है वो मैं निकाल के रखता हूँ। फिर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि मैं इसमें क्या क्या इसमें चीज़ें डालता हूँ और फिर आपको एंड पे दिखाऊंगा कि इसका फाइनल कैसे जो है ना उसका कलर आता है और किस तरह का बनता है। ठीक है, पहले मैं अब सारी चीज़ें निकाल लूँ। सबसे पहले इसमें मैं डालूंगा थोड़ी सी सौंफ, के बाद मैं डालूंगा 2 बड़ी इलायची इसमें डाल दूंगे, 2-3 डाल दें। हाँ, ये डाल देंगे 2 इलायचियाँ, 2-3 ये लौंग डाल देंगे इसमें। थोड़ी सी इसमें डालूंगा मैं ये दालचीनी, ये थोड़ी सी अजवाइन है ये डाल लूँगा, थोड़ी सी कलवंजी डाल लूँगा बीच में। ये सारी चीज़ इसमें मैंने डाल दी हैं और अब इसको मैं थोड़ी देर उबलने दूंगा ताकि इसका जो चीज़ों का सारा जायका है वो पानी में आ जाए। कहवा आप देख सकते हैं रेडी हो चुका है और इसमें जो सबसे ज़रूरी चीज़ मैं डालता हूँ वो ये है लेमन है और ये काला नमक। अभी मैं जा रहा हूँ बाहर मॉल्टन, वहाँ से मैंने कुछ चीज़ें लेके आनी थी और टाइम हो चुका है शाम के 5:45 का। तो बस बाइक को करते हैं स्टार्ट, चलते हैं। चीज़ें लेने मामा ने मंगवाई कुछ चीज़ें तो वही बस लेके आनी है, तो चले निकलते हैं बाहर। ये रही जी हमारे अब्दुल्ला भाई की दुकान और ये रहा जी सामान जो लेना था और बस अभी सामान ले लिया और घर को चलते हैं। ओके अब्दुल्ला भाई, अभी मैं जा रहा हूँ डॉक्टर के पास बेगम साहबा को लेके क्योंकि उनकी तबीयत नहीं ठीक हो रही, तो मैं उनको डॉक्टर के पास लेके जा रहा था। तो बस अभी बाइक निकालता हूँ और चलते हैं डॉक्टर के पास। तो फाइनली जी हम लोग डॉक्टर के पास आ चुके हैं क्लिनिक में। तो डॉक्टर साहब अभी नहीं आए हुए, उनका वेट कर रहे हैं। ये देख सकते हैं आप क्लिनिक, ये डॉक्टर साहब का क्लिनिक है। तो बस वेट कर रहे हैं, जैसे ही आते हैं। तो शुक्र अल्लाह का कि हम लोग टाइम से आ गए हैं और हमारे अलावा भी कोई आया भी नहीं हुआ।
टोकन हम लोगों ने ले लिया है। जैसे ही डॉक्टर साहब आएंगे तो चेक करवा के तो टाइम से ही हम लोग घर पहुँच चले जाएंगे। जुम्मे की नमाज का टाइम हो चुका है, वज़ू मैं घर से ही कर ले क्योंकि थोड़ा सा मैं लेट हो चुका हूँ। तो जल्दी जल्दी चलते हैं नमाज़ पढ़ने जाके। अल्हम्दुलिल्लाह जी जुम्मे की नमाज ये अदा कर दी है। असल में थोड़ा सा लेट हो गया था, छोटी सिस्टर आई है साथ, मेरे जो भांजे भी है, भांजा है छोटा और भांजी आई, तो उनके साथ ही खेलने लगा हुआ था, तो नहीं अंदाज़ा हुआ टाइम का। तो बस ये है कि जमात एंड से पकड़ी है साथ। अल्हम्दुलिल्लाह बहरहाल जुम्मा की नमाज भी अदा कर दी गई है। ये बच्चों ने आते सारी खिलौने अपने निकाल के क्या गन डाला है, और इसको देखिए ये क्या कर रहा है, क्या कर इब्राहिम? इब्राहिम अपनी नानों के पास बैठ के सैंडविच खा रहा है और साथ पॉइंट देख रहा है। तो आज देखते हैं सैंडविच में क्या बना है, क्या कुछ बना हुआ है। इधर क्लब सैंडविच बने हुए हैं, वाह, और ये साथ चाय भी है। अभी बस ये कि बाइक करनी थी वॉश क्योंकि गंदी बहुत ज़्यादा है। संडे वाले दिन मैं गांव से वापस आया था तो रास्ते में थी बारिश बहुत ज़्यादा, जिस वजह से बाइक गंदी बहुत ज़्यादा हो गई हुई है। तो अभी ये कि वॉश कर लेते हैं बाइक को क्योंकि गंदी बाइक मेरे से चलाई नहीं जाती, और अब इसको करते हैं वॉश। अभी मैं गया हुआ था FBR के ऑफिस में, तो वहाँ पे मैंने अपना एक छोटा सा काम था, वो अभी नहीं हो सका। जिसे मैंने बंदे से काम करवाना था वो भी था नहीं वहाँ पे, तो उसने मुझे कब मंडे को बुलवाया, तो इंशाल्लाह मंडे को जाऊँगा उसके पास। काम छोटा सा था, इंशाल्लाह हो जाएगा। तो इसके बाद मैं अभी आया हूँ अपनी बाइक को वॉश करवाने क्योंकि बाइक की बहुत ज़्यादा गंदी हो गई और बाइक मेरी वहाँ पे वॉश हो रही है। तो अभी बस बाइक वॉश होती है तो फिर से भी निकलते हैं। बाइक बहुत ही ज़्यादा गंदी हो चुकी थी तो मज़ा नहीं था रहा बाइक चलाने का। तो अभी बस बाइक वॉश करवाते हैं, बल्कि हो रही है वॉश। माशाल्लाह जी बाइक जो है ना साफ़ सुथरी हो गया, और आज इसको पॉलिश भी मैंने काफ़ी देर बाद लगवाई है। माशाल्लाह ज़बरदस्त। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी बाइक वॉश हो गई है और अभी निकलते हैं घर के लिए। शाम की अज़ानें भी हो रही हैं, तो अभी बस फिर घर चलते हैं।